झज्झड़ पीसी था पूरा। इसके अंदर का कुछ भी यूज करके एक सस्ता में अच्छा पीसी बना सकते हैं क्या? नहीं, अरे इसमें सब DDR2 था, कोर टू डू प्रोसेसर था, इससे कुछ नहीं तो बस एक हार्ड ड्राइव यूज हुआ है, बाकी सब कुछ फ्रेश यूज कर रहे हैं। प्रोसेसर है i3 का 3rd जनरेशन, रैम है 8 GB, SSD है 128 GB, एक SMPS H61 मदरबोर्ड। सोचे कस्टमर का हार्ड ड्राइव को ऐड कर देते, लेकिन इससे बाहर से ही कट आवाज आ रहा। अब लगाएंगे तो क्या होगा। DDR2 से DDR3 में पूरा सेटअप बिल्ड करने में 4 से 5 हजार लगा और पूरा नया पीसी बिल्ड हो गया। तो बस ज्यादा जानकारी के लिए वेबसाइट पे जाओ। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। खत्म।